સાત માસ પૂર્વે નેવીમાં સામેલ કરાયેલ બે હજાર વર્ષ જૂની ટેકનિક થી બનાવેલ જહાજ પોરબંદર થી ઓમાન જવા રવાના થયું છે ત્યારે આ જહાજ વિશે જુઓ ગુજરાત ન્યૂઝનો આ ખાસ અહેવાલ પાંચમી સદીના વેપાર જહાજની પ્રતિકૃતિ એટલે આઈ એનએસવી જહાજ આ જહાજ પોરબંદર કોસ્ટગાર્ડ જેટી ખાતેથી મસ્તકની ઐતિહાસિક પ્રથમ સફર માટે રવાના થયું છે આ યાત્રા પ્રાચીન વેપાર માર્ગો પર ચાલશે જ્યાં એક સમયે અરબી સમુદ્રમાં મસાલા હાથી દાંત અને કપાસનું પરિવહન થતું હતું ઓમાનના સુલતાન હેથમ બિન તારીખના આમંત્રણ પર પ્રધાનમંત્રી નરેન્દ્ર મોદીએ સત્તર અઢાર ડિસેમ્બર દરમિયાન ઓમાનની સલ્તનતની મુલાકાત લીધી હતી थी ते समय बने पक्षों ए, मेरी टाइम हेरिटेज और म्यूजियम पर एमओयू नु स्वागत करूं हतु उपरांत आई एन एस वी कोंडिनिया ओमान नी आगामी प्रथम सफर नी पण नोंद ली थी हती तो इस शिप का इस शिप का जो डिज़ाइन रेफरेंस है वो अजंता केव्स में एक फिफ्थ सेंचुरी का पेंटिंग दिया गया है उस डिज़ाइन उस पेंटिंग से सो so, कई सारे इंजीनियरिंग और नेवल आर्किटेक्चरल चैलेंजेस थे फिर भी हम उस चीज़ को एक्सेप्ट किया है एंड वी हैव टेकन साइंटिफिक रिगर टू डिजाइन द शिप विच इज फॉर ओशन वाइज तो ये जहाज जैसे आप देख रहे हैं ये है स्टिच शिप स्टिच शिप मतलब इसमें कील का यूज हुआ ही नहीं है ओनली रस्सियों से बांध के लकड़ी के फटों को रस्सियों से बांध के उसके बीच में कुंदरूस नाम का एक रसीन है नेचुरल रसीन है और कॉयर कॉटन इन इनके साथ उनको सील किया गया है सो so ये जो टेक्निक है ये 1500 साल पहले भारत में यूज़ किया जाता था और काफ़ी ट्रेडिंग होती थी तो उसको रिप्लिकेट करने के लिए ये बोर्ड की तैयारी की गई है सो so इसकी ये जो है हमें प्रेरित किया था एक अजंता में एक पेंटिंग है जिसमें तीन मास्ट की एक सेलिंग वेसल थी उसको रेप्लिकेट करके ये बनाया गया है इसमें ये ये जहाज़ जाएगी मस्केट के लिए इसमें चार ऑफिसर तेरह सेलर और एक श्री संजीव सनियाल जी अठारह लोग सेल करेंगे मस्केट पहुंचने के बाद मस्केट से वापस कारवार में जाएगी जहां इसका होम पोर्ट है अंडर विकास चौरान हूँ आई एम द स्कीपर ऑफ एनस्विक ऑंडनिया एंड दिस इज माई टीम स्टैंडिंग विद मी वी आर रियली हैप्पी हम बहुत खुश हैं कि इंडियन नेवी ने हमें ये मौका दिया कि हम ऐसे यूनिक प्रोजेक्ट के साथ जुड़ पाए एंड यूनिक बात इसमें यह है कि ये मॉडर्न टेक्नोलॉजी से नहीं बनी है बोट आजकल की जो कन्वेंशनल मॉडर्न बोट्स होती हैं वो एफ आर पी और मॉडर्न टेक्नोलॉजीज के साथ बनाई जाती हैं ये एक बहुत ही बेसिक टेक्नोलॉजी वुड और क्वायर रोप्स के साथ ज्वाइन करके ये बोट्स बनी हैं एंड वी आर रियली लुकिंग फॉरवर्ड for दिस expedition. हमने काफ़ी ट्रेनिंग की है इसके लिए पहले हमने हार्बर में ट्रेनिंग की फिर हमने डे सॉटीज़ की एंड देन हम पाँच छः दिन समुद्र में भी शॉटी uh, काट के आए चुके हैं एंड नाउ हम कॉन्फिडेंट हैं कि हम ये मस्कट का सफ़र जो कि पंद्रह से बीस दिन का होने वाला है सफल होगा